हम कई बार सोचते हैं घरेलू चीज़ें क्या करेंगी, लेकिन घरेलू चीज़ों को प्रयोग करके देखिए, कई बार जो है बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ों से भी घरेलू चीज़ें ज़्यादा काम कर जाती हैं। तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसका प्रयोग कीजिए और बताइए कि क्या हाल है। तुलसी की सूखी पत्तियाँ और मिश्री 4 ग्राम की, सूखी पत्तियाँ ले लो थोड़ी सी और मिश्री 4 ग्राम की एक मात्रा लेने से खांसी और फेफड़ों की घड़ाहट की जो आवाज़ आती है, बड़बड़ाहट की आवाज़ आती है, वो ठीक हो जाती है। प्रयोग करके देखिए, आपको अपने आप पता चल जाएगा देसी चीज़ों में कितनी ताकत है। धन्यवाद।